थोड़ा रेस कर। देख सकते हैं इंजन में साउंड आ चुका है ये गाड़ी का, काफी खतरनाक साउंड है, क्रैंक पकड़ लिया है, देख सकते हैं। बंद कर दे। तो देख सकते हैं अभी इंशाल्लाह मैं खोलने जा रहा हूँ इंजन इंशाल्लाह। ये देख सकते हैं इंजन का जो है सिलेंडर ब्लॉक क्रैक हो चुका है, यहाँ से ऑयल लीक हो रही है, आप देख सकते हैं सिलेंडर ब्लॉक जो है क्रैक हो चुका है। मुश्किल नहीं, पहले सुकमान खोल देते ना, पहले बोले पहले ये 14 का खोल दी, ऐसे खोल दी 14 का। लंबा गोटी उधर होगा, हाँ इधर। खोलिए खोलिए। साला तिजारी असली दोनों गैस्केट लगाया, हम क्या करते हैं। मिला के लगा दिया, एक तिजारी एक असली गैस्केट। कोई कार्टेल में रखेगा, वहीं रख बोल्ट। इंजन बदलेंगे सही, ये लाइन बोर खराब हो गया, ये बदलाना। ये तो वेल्डिंग करके लगा, ये क्यों ऐसा किया भाई? तुम पैसा दिया है। नहीं वेल्डिंग किया कि अभी खाली है। ये भी वेल्डिंग किया है? नहीं, ये खाया हुआ था इसलिए वेल्डिंग किया है। पहले खोला जब खोला था हाँ एक मतलब खाया हुआ था। हाँ ये मतलब ये भी और क्या किधर ये है ना वो भी वो दरा। अभी ये और एक दरा ये भी चले गया, देखो ये भी चले गया। ये तो समस्या गंभीर আছে বুঝছেন। वो